أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واجب الاحترام بزرگوں, میری ماؤں, بہنوں, اے پی ایم سو کے ساتھیوں, ثابت قدم تحریکی ساتھیوں, یوتھ, اسٹوڈینٹس, گرلز, بوائز, ایلڈرس, وینگ, لیبر ڈویژن, تمام شبہ جات کے ساتھیوں, اوورسیز میں رہنے والے تمام ذمہ داران, ایک ایک قوم پرست جس کو مہاجروں پر ڈھائے جانے والے مظالم پر رنج و غم افسوس ہے, ان سب کو مخاطب کرتے ہوئے اپنا سلام پیش کرتا ہوں. السلام علیکم. آج 2 اگست 2017 کی تاریخ ہے, بدھ کا دن, ویڈنسڈے کا دن, لندن وقت کے مطابق رات کے 9:20 ہو رہے ہیں. عزیز طریقے ساتھیوں, کل کراچی میں لاپتا ساتھیوں کے اہل خانہ نے, اسیر ساتھیوں کے اہل خانہ نے اور شہداء کے لواحقین نے ایک پر امن مظاہرہ کیا, جسے شکست خوردہ فوج کے جرنیلوں افسران کی فوری اولادوں نے, آئی ایس آئی کی اولادوں نے پولیس کے ساتھ مل کر, پیرا ملٹری رینجرز نے ظلم و بربریت کا نشانہ بنایا, ٹیلی فون چھین لیے, ان کو خواتین کو زد و کوب کیا, ان کو بالوں سے پکڑ کر گھسیٹا, دھکے دیے, رائفل کی بٹنوں سے مارا. یہ ہے پاکستان اور پاکستان کی پاک فوج, نام نہاد پاک فوج. کوئی فوجی اپنی قوم کی بیٹیوں کے احتجاج پر, عام احتجاج پر یہ ظلم و ستم کرتا ہے؟ دنیا کے کسی مہذب ملک میں پر امن مظاہرین پر ڈنڈا چارج, لاٹھی چارج یا فوج کشی کی جاتی ہے؟ کسی ملک میں نہیں کی جاتی, اور کی جاتی ہے تو لفظ پاکستان یعنی پاک وطن نام بھی کیسا رکھا ہے, جہاں کوئی پاک بات نہیں کی جا سکتی. اور فوج کا نام کیا رکھا ہے؟ پاک فوج. پاک فوج کبھی اپنی ماں, قوم کی ماں بہن بیٹیوں پر ہاتھ اٹھا سکتے ہیں؟ اسی طرح کل میرپور خاص میں مظاہرہ ہوا, خواتین نے کیا, آج خواتین نے مظاہرہ کیا, سکھر میں مظاہرہ کیا, ابھی ابھی
खवातीन के घरों पर सिर्फ छापे ही नहीं मारे जा रहे बल्कि खवातीन को गिरफ्तार भी कर लिया है। सूबाई हुकूमत की इजाजत के बगैर तो ये हो नहीं सकता। आईएसआई, रेंजर्स, पुलिस ये इकदाम कर ही नहीं सकती। मीरपुर खास की पुलिस वालों, वहां के जो अफसरान है बड़े बड़े, वो कान खोल के सुन ले कि तुम ने कौम की मां बहन बेटियों को गिरफ्तार किया है। मैं मीरपुर खास के लोगों से, साथियों से कहता हूं कि इन सारे मीरपुर खास के जितने भी अफसरान हैं, इंटरनेशनल सेक्रेटरिएट, कमिश्नर, डिप्टी कमिश्नर, एसपी, डीएसपी, जो जो होते हैं बड़े बड़े अफसरान वहां के, उन सब के नाम मुकम्मल वल्दियत के साथ अगर हो जाए तो ज्यादा बेहतर है। ओहदा उसकी लिखकर ईमेल कर दें इंटरनेशनल सेक्रेटरीट, या टेक्स्ट कर दें हमको, ताकि ये रिकॉर्ड हमारे बन भी रहा है। जहां तक रेंजर्स है तो रेंजर्स वालों के सबके नाम लिखना तो बड़ा मुश्किल है। ये तो फौज है पूरी की पूरी, और फौज से फौजी का मुकाबला होता है, और निहत्ते मजलूम आवाम जब फौज के किसी मुल्क में फौज के मजालिम से तंग आकर हथियार उठाने पर मजबूर होते हैं और अपनी फौज खुद तश्कील देते हैं, तो फिर 1971 की तरह 93,000 फौज हथियार डाल देती है। बलोच अवाम की अक्सरियत नहीं है आबादी के लिहाज से, लेकिन बलोच अवाम पर दर्जनों मर्तबा फौज कशी की, और पाकिस्तान के कयाम के बाद से महाजरों के साथ जिस्मानी, मुआशी, इक्तिसादी, मुआशरती हर तरह का की ना इंसाफियां, मजालिम, जुल्म, सितम किए जा रहे हैं। पहले तो मैं मीरपुर खास में खवातीन की गिरफ्तारी की शदीद अल्फाज में मजम्मत करता हूं, और सूबाई हुकूमत, पीपल्स पार्टी की जो है सूबाई हुकूमत, वो फौज, आईएसआई के आगे, रेंजर्स के आगे न सिर्फ सजदा कर चुकी है बल्कि उनके जूते चाट कर उसे साफ भी कर रही है। इसीलिए सूबाई हुकूमत कायम है, उनके चोर उचक्के सारे रगे हाथों पकड़े जाने के बावजूद, अरबों खरबों रुपए निकलने के बावजूद, इन फौजियों ने रिहा कर दी है। इन फौजियों ने, आईएसआई ने एनक्यूएम से निकाले हुए क्रिमिनल्स का ग्रुप बना के कमालू ग्रुप बनाया, पीआईबी टोला बनाया, अभी अभी खबर आई है कि कराची में शोभा खवातीन की वकील रेहाना नसरीन बाजी के घर छापा मारकर रेंजर्स और पुलिस ने उनके शौहर मोहतरम को गिरफ्तार कर लिया है, जो
دونوں مظاہرے میں نہ تو شریک تھے نہ ان کا ایم کیو ایم سے کوئی تعلق ہے. پاکستان کے فوج کے افسران جرنیلوں، آئی ایس آئی کے جرنیلوں، رینجرز کے ڈی جی رینجرز، آئی ایس آئی کے سندھ کے چیف اور وفاق کے ڈی جی آئی ایس آئی، سندھ گورنمنٹ، اس کے وزرا، وزیر اعلی، کان کھول کر سن لیں. زمین پر اپنے آپ کو طاقت ملنے پر خدا سمجھنا چھوڑ دو. فرعون نے اپنے آپ کو خدا سمجھا، حامان نے زمین پر خدا سمجھا، شداد نے اپنی جنت بنا کر زمین پہ خدائی کا دعویٰ کیا، حامان نے، نمرود نے، فرعون نے، کوئی ظالم و جابر قائم نہیں رہا، نہ ان کے خدائی کے دعوے جاری رہے، نہ ہی ان کا کوئی اچھا انجام ہوا، انتہائی عبرت ناک انجام ہوا. پاکستان کے اوپر جو فوج آئی ایس آئی کراچی میں، آئی ایس آئی کے لوگ ایک ایک دکان پر جا رہے ہیں، ہر مارکیٹ میں جا رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ 14 اگست کے دن ہی نہیں بلکہ 5 اگست سے پاکستان کا جھنڈا اپنی دکان پر لگاؤ. دنیا میں آزادی کا جشن پوری دنیا میں منایا جاتا ہے، لیکن وہاں کی فوج، وہاں کی سیکرٹ سروسز، انٹیلیجنس، آئی ایس آئی کی طرح، پولیس کی طرح، وہ دکان دکان، گھر گھر جا کے نہیں کہتی، زور ڈالتی کہ یوم آزادی کے دن ہمارے ملک کی تم جھنڈا لگانا. تم نے یہ جھنڈے زبردستی مشرقی پاکستان میں بھی 23 مارچ کو لگوائے تھے 1970 کو، اور 71 میں پاکستان ٹوٹ گیا. تم لگوا لو آئی ایس آئی والو، آئی ایس آئی والو تم لگوا لو زبردستی جھنڈے، تم ماں بہنوں کو گرفتار کر رہے ہو، کرو. ہم عدالت میں جائیں گے، جو کر سکتے ہم وہ کریں گے، مذمت بھی کر رہے ہیں، بد دعائیں بھی تمہیں دے رہے ہیں، اللہ دیکھ رہا ہے، وہ تمہیں عبرت ناک انجام سے دو چار کرے گا. اور پاکستان جب رہے گا نہیں تو تمہاری بدماشی اور غنڈہ گردی، اے ناپاک فوج کے فوجیوں، آئی ایس آئی، ناپاک فوج کی آئی ایس آئی، کدھر جاؤ گے پھر تم؟ سمجھتے ہو چائنا بچا لے گا؟ دیکھتے رہو ابھی آگے آگے ہوتا ہے کیا، وہی ہوتا ہے جو منظور ہے، خدا ہوتا ہے. اللہ مظلوموں کے ساتھ انصاف کرتا ہے اور بڑی بڑی طاقتوں کے سہاروں کو بھی چھین لیتا ہے. یا جسے تم سہارا بچاؤ کا ذریعہ سمجھتے ہو، وہی تمہاری تباہی اور بربادی کا باعث بنا دیتا ہے اللہ تعالی. نسرین باجی ایڈوکیٹ کے شوہر محترم کی گرفتاری اور خواتین کے گھر چھاپوں کی مذمت کرتا ہوں. میرپور خاص کی خواتین کے گھروں پر، سکھر میں خواتین کے گھروں پر چھاپوں کی مذمت کرتا ہوں. میری قوم کے لوگوں،
ओवरसीज में रहने वालों, क्या हो गया है तुम लोगों को? तुम कैसे चैन की नींद सो रहे हो? तुम्हारी बेटी बहन मां को गिरफ्तार कर ले गई, तुम चैन से बैठोगे क्या? उठाओ ओवरसीज के लोगों, उठो, पिटीशनें दाखिल करो, एक एक जुल्म से आगाह करो कि मीरपुर खास में खवातीन को गिरफ्तार करके तशद्दुद का निशाना बनाया जा रहा है। पुलिस वालों, तुम्हारी मां बहन बेटियां नहीं है, हुकूमत सिंध के वजीर आला, तेरी मां बहन बेटियां नहीं है, बीवी नहीं है, लेकिन क्या करें, पीपल्स पार्टी वालों को भुट्टो का खून चाट गए, बेनजीर भुट्टो का खून चाट गए, और उसी फौज जिसने मारा उन्हें उसके आगे लेट गए। बेनजीर की रूह कितनी खुश हो रही होगी और जुल्फकार अली भुट्टो की रूह कितनी खुश हो रही होगी। पीपल्स पार्टी के कारकुनों, तुम समझो इस बात को, कौड़े खाने वाले, कैद में जाने वाले पीपल्स पार्टी के सच्चे कारकुनों, तुम सुनो, गौर करो, ये पीपल्स पार्टी क्या कर रही है, पीपल्स पार्टी के बुजुर्ग क्या कर रहे हैं, गरीब सिंधी हारी मजारे, गरीब सिंधियों को हुकूक कहां मिल रहे हैं? तो ओवरसीज के रहने वालों साथियों, जगह जगह फौरन प्रेस कॉन्फ्रेंस करो, मुजाहरे करो, अपने अपने पार्लियामेंट में, पार्लियामेंट के अराकीन पे जाकर मिलो, क्योंकि कोई मुल्क एक शहर पर मुश्तमिल नहीं होता, शहरों पर मुश्तमिल होता है। हर शहर का मेयर भी होता है, एमपीए भी होता है, एमएनए भी होता है, कांग्रेसमैन भी होता है, सेनेटर भी होता है, और लोअर हाउस के यानी सूबाई असेंबलियों के मेंबरान भी होते हैं, लोकल काउंसिल्स के मेयर भी होते हैं, जहां आप किसी भी जुल्म के खिलाफ जाके पुलिस की ज्यादतियों के खिलाफ या किसी भी जुल्म ज्यादती की शिकायत कर सकते हैं। हर मुल्क की अदालतें आजाद हैं, पाकिस्तान दुनिया का वाहिद मुल्क है जहां अदलिया अदालत मुल्क की बशमूल सुप्रीम कोर्ट आजाद नहीं है, आजाद नहीं है, आजाद नहीं है, फौज के मातहत है, आईएसआई के मातहत है, करप्शन में सैकड़ों सिविलियन वज़राए आज़मों को सजाएं दी गई। क्या कभी किसी करप्ट जर्नल को सजा दी गई आज तक आपने सुना? मुल्क तोड़ने वाले किसी जर्नल या फौरी अफसरान को सजाएं दी गई जिन्होंने मुसलमान कलमा को बेटियों को मशरिकी पाकिस्तान में रेप करके कितनी बच्चियों से लेके जो बच्चा देने के काबिल थी उन्हें प्रेग्नेंट किया? पूछो, अगर नहीं मालूम तो गूगल करो और हिस्ट्री ऑफ बांग्लादेश एंड एट्रोसिटीज बारबेरिक एक्शंस मिलिट्री एक्शन इन द फॉर्मर ईस्ट पाकिस्तान, ये लिख के द नाउ नोन एज इंडिपेंडेंट कंट्री बांग्लादेश। तो ओवरसीज के लोगों, कब उठोगे, कब जागोगे, किस तरह जगाता रहूं, कब तक जगाता रहूं, मजम्मत करो, पूरी दुनिया को बताओ महाजरों के साथ क्या हो रहा है, खुदा के लिए महाजरों की मदद
स्वागत करे इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशन और डेमोक्रेटिक कंट्रीज खुदा के वास्ते। उनसे कहो अपने अपने डेमोक्रेटिक कंट्रीज से के पाकिस्तान को एक पाई न दे इमदाद में, पाकिस्तान से तिजारत बंद कर दे। पाकिस्तान ए बी सेंटर है। मैं इंटरनेशनल कम्युनिटी से कहता हूं, अगर आपको दुनिया से दहशतगर्दी खत्म करनी है तो पहले पाकिस्तानी फौज और आईएसआई के नकेल डालनी होगी। वरना यही तो है, आप पकड़ते रहे, ये पैदा करते रहेंगे, फैक्ट्रियां हैं फौज की, आईएसआई की, आईएसआई बनाने के लिए, तालिबान बनाने के लिए, अलकायदा बनाने के लिए, जिहादी बनाने के लिए। और ये फौज इसके अलावा क्या करती है? हम जैसे प्रोग्रेसिव डेमोक्रेटिक मिडिल क्लास गरीब तबके की सियासत करने वालों को, उनकी माँ बहन बेटियों पर न सिर्फ मजालिम करती है, उन्हें एक्स्ट्रा जुडिशियली एग्जीक्यूट करती है, कस्टोडियल डेथ करती है, उन्हें एनफोर्स उनकी डिसअपीयरेंसेस करती है और उन पर फॉल्स फैब्रिकेटेड कॉन्कॉक्टेड केसेस बनाकर उन्हें जेलों में ठूस देती है। मेरी माओ बहनों, बुजुर्गों, जो जो मेरी आवाज अभी सुन रहे हैं, वो जहां जहां दुनिया के जिस खत्ते में अल्लाह रसूल के वास्ते अपनी मां बहन बेटियों, कौम की मां बहन बेटियों, मजलूम महाजरों की मां बहन बेटियों पर होने वाले मजालिम, भाइयों पर होने वाले मजालिम, बुजुर्गों पर होने वाले मजालिम के खिलाफ आवाज उठाओ। मीरपुर खास में खवातीन को गिरफ्तार किया गया है उनके घरों से। मीरपुर खास में ये क्या हो रहा है? बेनजीर भुट्टो, जुल्फिकार अली भुट्टो की पार्टी, पीपल्स पार्टी वालों, ये क्या कर रहे हो? बहन बेटियों को गिरफ्तार कर रहे हो। फौज ने तो हर किसी पे जुल्म किया है सिविलियन पर, इसके मुंह को सिविलियंस का खून लग गया है। आईएसआई को खून लग गया है क्योंकि आईएसआई भी तो फौज की है, पैरा मिलिट्री रेंजर्स भी तो फौज की है। सिविलियंस कब तक फौज, आईएसआई, एफसी और रेंजर्स के मजालिम सहते रहोगे? मैं तो पूरे पाकिस्तान के मजलूमों से कहता हूं, फौज के खिलाफ, इनकी गुंडागर्दी के खिलाफ, बदमाशी के खिलाफ, गैर आईनी गैर कानूनी इकदाम के खिलाफ आप पूरा मुल्क खड़ा हो जाए। फौज के खिलाफ तुर्की की तरह सब आरा हो जाए, तुर्की के अवाम की तरह से सब आरा हो जाए। मैं चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल बाजवा से कहता हूं, फौज का इमेज खुदा के लिए सही कर लीजिए, खवातीन को रिहा करवाइए, मीरपुर खास की नसरीन एडवोकेट के शौहर को रिहा करवाइए और पुरअमन मुजाहिरा करने वालों पर जुल्मो सितम, रेंजर्स का, पैरामिलिट्री रेंजर्स पुलिस का जुल्म बंद कराइए। बाकी मांदा पाकिस्तान अगर ये जुल्म नहीं बंद हुआ तो खुदा की जात पर मुझे यकीन है कि जुल्म जिस खित्ते मुल्क में होता है वो कभी कायम नहीं रहता, कायम नहीं रहता। ये बाकी मांदा मुल्क भी टूट जाएगा, टूट जाएगा, टूट
क्या जुर्म है? रोज मुजाहरे होते हैं, तमाम जमातें करती हैं, उनका तो आपने कभी गिरफ्तारी किसी की नहीं की। ये जुल्म बंद कर दीजिए वरना मुहाजिरों को आप मजबूर करेंगे कि वो कानून हाथ मिले, और अगर ऐसा हो गया तो फिर याद रखिए दमादम मस्तलंदर ही होता है। फिर मैं साथियों दावत फिक्र दे के यही कहूंगा, आप अपनी जिम्मेदारियों का एहसास कीजिए। जय महाजन, जय महाजन, जय महाजन, खुदा हाफिज़।